भाई साहब आज तो तगड़ी नदी आ रखी है। सो फैमिली, अभी अभी मैंने एक शॉर्ट ब्लॉग डाला था जिसके अंदर मैंने दिखाया था कि आज मौसम बहुत ख़राब है। और अभी देखो भयंकर मतलब नदी आ गई इधर, मतलब बहुत ही तेज़, ज़्यादा तेज़ भी नहीं आ रही बट बहुत बड़ी नदी आई है। ये देखो भयंकर। रुक के दिखाता हूँ, रुको। तो भाई ये देखो खतरनाक नदी आ रखी है यार आज बहुत तेज़। और यहाँ तक आ रहा है पानी देखो। और उधर से नदी का पानी जा रहा, वो ग्रीन विला है उसके पास मेरा घर है। तो भाई जिसने अभी तक लाइक नहीं करा, लाइक करो, सब्सक्राइब करो, शेयर करो।